Shailendra ji to come and solicitate Rajesh Mishra ji. I would request Rajesh Mishra ji to kindly come and address the gathering. Rajesh Mishra. This software is absolutely flawless. Upgradation, जो भी टाइम टू टाइम होगा डेफिनेटली वो होता रहेगा सॉफ्टवेयर में, बट आई विल रिक्वेस्ट ऑल माई कोलीग कि प्लीज आप इस सॉफ्टवेयर को यूज करें और जो भी आपकी सजेशन हो रिगार्डिंग अपग्रेडेशन एंड ऑल, प्लीज आप जो हमारी जो ये ऑर्गेनाइजेशन है हमारी आई थिंक ये लॉयर्स हो उनको अपग्रेडेशन मेल के थ्रू भेजते रहें, क्योंकि जब तक हम किसी चीज कोई भी चीज़ नई डेवलपमेंट होती है हमारी नया आता है तो उसमें हो सकता है कुछ कमियां ऐसी रह जाएं जो बाय द पैसेज ऑफ टाइम और बाय द यूसेज हम उसको दूर कर सकें। तो कोई भी अगर आपकी कोई सजेशंस हो प्लीज वो आप हमें जो हमारी जो संस्थाएं लॉयर्स वॉइस उनको अपडेट करें और प्लीज इसको यूज करें, क्योंकि नाउ इट इज एवरी डे वी सी एवरी लॉयर इज रनिंग विद यू नो यूज फाइल्स कॉल लिस्ट डायरी एंड ऑल। इतना आई कैन अश्योर यू ऑन बिहाफ ऑफ लॉयर्स वॉइस कि वंस यू विल सी दिस सॉफ्टवेयर यू विल रियली अप्रिशिएट द एफर्ट ऑफ लॉयर्स वॉइस एंड हिज टीम, एंड आई कांग्रेचुलेट the team of Lois Wise for developing this software. Thank you. Thank you for your encouraging words. I would request Ved Prakash ji to kindly come and address us. Rajiv Sai and Lo, Solicitor General of India Shri Ranjit Kumar ji, Additional Solicitor General Madam Pinky Anand, Shri Ramesh Gupta ji, Senior Advocate, Mr. Neeraj, Mr. Rajesh Mishra and my dear friends. When Mr. Neeraj and Mr. Ripudaman Bhardwaj asked me to be present in this function and to share the dais, I was very much reluctant. And the reason was that I am a computer illiterate person. I do not know anything about the operation of computer. And I think many other colleagues of my generation may be like me. But my dear friends, I want to share some thoughts with you. Now, we can notice two very important features of the last two decades. One of them is globalization and the other is technology advancement. And in the next decades to come, we will have the major feature that would be paperless regime in every field of life. That time is going to come. And paperless means we are saving the trees, we are saving the environment, and saving the environment means we are also saving precious human life and the lives of other creatures. Now, as far as legal profession is concerned, my dear friends, now this is no more a profession where the advocate, yesteryear they would call their client in their chamber, counsel them, and then prepare their brief and file it in the court for litigation and litigate for them. Now the profession, legal profession of today, as after globalization particularly, there is lot of diversification in our activities. And the legal professional of today, they are business advisors, they are policy planners, they are negotiators, they are conciliators, they are mediators, and they are arbitrators, and they are opinion changers. So in this scenario, the role of technology advancement and the benefits to be derived from it has become very, very important. So I have also decided to be a student of this art and this science, and I have decided that I will also try to learn all these things. And I request all my friends who are yet to enter this area to start learning this, because this is very, very important. And in times to come, people who do not know this computer operation and this internet operation, they are going to become irrelevant in very many spheres of life. So my dear friends, I congratulate all the organizers of this software, the team who has worked for its preparation, and I wish you all the very best. Thank you very much. Thank you, Ved Prakash ji. In between, I welcome AO
Ihan San, Arun Renu Ji, Samsudin Ji, Akhtar Singh Ji, Gigi George Ji. Request Amit Gupta Ji to kindly come and address us. मैं जब आकर नीचे बैठा तो मैंने देखा पेपरलेस एडवोकेट, मन में आया कि हमारे तो गरीब से क्लाइंट होते हैं पटियाला, उसमें पेपरलेस एडवोकेट हम बन जाएंगे तो क्लाइंट आके कहेगा भैया फीस किस बात की, तो पेपर है, पेपरलेस हो जाएगा, फीस तो कर लेगा, कैश तो देगा नहीं, कहेगा चेक तो देगा, वो भी पेपर है, तो पेपरलेस एडवोकेट अगर उनको कहेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। फिर ध्यान आया कोई बात नहीं, अब तो आरटीजीएस होने लग गया है, चेक की ना कैश की, और मोदी साहब ने सबके अकाउंट तो खुलवा ही दिए, तो दिक्कत नहीं आएगी, तो लगा कि अच्छा है। कुछ तो वो नीरज जी ने उसकी कमी पूरी करने की कोशिश की है। 15 साल पहले जब कंप्यूटराइजेशन हुआ तो एक मिनिस्ट्री में भी तय हुआ कि सारे जो फाइल है हम कंप्यूटराइज कर देंगे और उसको स्टोर कर लेंगे। ठीक हो गया जी, वो नीचे से जैसे अप्रूवल होती है फाइल की, जाते जाते बजट अप्रूव हो गया। सेक्रेटरी साहब के पास जब फाइल गई तो वो ओवर कॉशियस थे, लिखने लगे जैसे अप्रूव बट कीप फोटो कॉपी ऑफ एवरी फाइल, ऐसे ना हो जाए कहीं पेपरलेस भी बनते रहे और फाइलें भी रखनी पड़े। पर एनीवे तो मजाक की बात है, तो ये बहुत अच्छा अटेम्प्ट है। मैं सोचता हूँ जैसे वीर जी ने कहा कि हमारी तो शायद उम्र निकल गई कि हम दोबारा या हम उसको अडॉप्ट कर पाए, पर हमारे जो साथी जो आते हैं हमारे साथ जो जुड़ते हैं उनको जब वो इस बात में एक्सपर्ट हो जाएंगे या उनको फैसिलिटी मिलेगी तो वो हमारे को मिल जाएगी, और इसलिए ये बहुत अच्छी चीज़ है। एक दो सुझाव मैं देना चाहता हूँ और मैं उसमें अपनी मदद भी करूँगा नीरज जी की, कि कुछ ऐसे लॉयर्स आते हैं जो प्रोफेशन में आते हैं उनको बहुत फाइनेंशियल दिक्कत होती है, उनके पास ये सॉफ्टवेयर तो तब काम आएगा जब उनके पास वो हार्डवेयर होगा, मीन्स कंप्यूटर होगा, कुछ होगा। तो हमारे को ऐसा भी प्रोग्राम करना चाहिए कि किसी संस्था से या बैंक से या किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट से ऐसे जुड़ना चाहिए कि हम उनको अपनी गारंटी पर, उनको अगर 50,000 का सॉफ्टवेयर चाहिए तो किस्तों पे दिला सकें या कुछ कर सकें। एसोसिएशन लेवल पर शायद नहीं हो सके ये बात, या बार काउंसिल लेवल पर भी नहीं हो सके, पर ऐसी संस्था में ये हो सकता है कि हो, और उससे जो नए लॉयर्स आएंगे, क्योंकि मुझे ये याद आता है जैसा पटियाला हाउस में हम 78 में जब आए चैम्बर बनाने के लिए, आप ये अंदाजा लगा लीजिए कि 3,000 रुपया बैंक से लोन लिया था सर, आंध्रा बैंक ने एक दूसरे की गारंटी पे लोन दिया था 3,000 रुपया 78 में, तो 3,000 रुपया उन दिनों 3,000 भी नहीं होते थे हमारे लोगों के पास, और 90% लॉयर्स ने वो लोन लिया था, और फिर 2 साल में 100-100 की 50-50 की किस्तों में उसको वापस किया। तो आज भी जो नया लॉयर आता है उसको वो दिखने आती है, तो हमारी अगर ये संस्था ऐसा कुछ करेगी कि नए लॉयर्स को या जिसको जरूरत हो ये मदद करेगी, तो मैं समझता हूँ इस प्रोग्राम में हमारे को फ्री तो शेर और मैं कहना चाह रहा था भूल गया वो हर बात जब शुरुआत होती है तो एक चिंगारी से शुरू होती है। दुष्यंत कुमार की कविता की 2 लाइनें मैं पढ़ना चाहूंगा। इस नदी की धार से ठंडी हवा आती तो है, इस नदी की धार से ठंडी हवा आती तो है, नाव जर्जर ही सही लहरों से टकराती तो है। एक चिंगारी कहीं से भी ढूंढ लाओ दोस्तों, एक चिंगारी कहीं से भी ढूंढ लाओ दोस्तों, इस दिए के तेल में भीगी हुई बाकी तो है। Excellent ideas and thank you, Ramesh ji, for encouraging us with your enlightened words. I was fortunate to be his junior. I started my law practice under sir only. I welcome Ajay Dikpal ji. I welcome Ripudaman Bharadwaj ji and all others standing there. I welcome B.S. Sukla ji, Kyanendra ji. To take it forward, I would request Justice Endlaw to kindly come and launch the website of the organization that is Lawyers Voice. I would request.
request Ranjit Kumar ji, that is PLA 0.1. And Justice in Law to for launching the program, for launching the software and the website. The forms are given in the seat. I would request everyone to kindly fill up the forms and take the CDs of it. I would request Manish Naranji, the man behind the software developer, to kindly guide us as to how to operate this software. कोई भी इसको ऑपरेट कर सकता है. जैसे कि आपने देखा लॉगिन स्क्रीन हुआ तो आपने यूजर नेम पासवर्ड डाला. इसमें ऑप्शंस दिए गए हैं आपकी कंपनी की फॉर्म इंफॉर्मेशन के लिए, यूजर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए. आप अपनी तरफ से अपने ऑर्गेनाइजेशन ऐड कर सकते हैं, एसोसिएट्स ऐड कर सकते हैं, टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट्स जो आप बनाते हैं, जो आप फाइल करते हैं उनको ऐड कर सकते हैं. आपकी पर्सनल कैलेंडर या टू डू लिस्ट है वो आप इसमें डाल सकते हैं. आपको दिया गया है कैलेंडर, दिए गए हैं सुप्रीम कोर्ट का, हाई कोर्ट का, दिल्ली कोर्ट का. आप इन्हें टास्क पर अपने टास्क ऐड कर सकते हैं जो आपको बाद में यूजफुल पाएंगे. इसमें आप अपने क्लाइंट्स की लिस्ट डालेंगे, क्लाइंट्स ऐड होते जाएंगे, आप क्लाइंट्स के अगेंस्ट उसमें केस डालते जाएंगे, केस की डिटेल्स डालते जाएंगे, वो आपके काम में आगे आपको ऑपरेशन में इजी रहेगा. जितनी बार आप क्लाइंट के केस को ऐड करते हैं, आप प्रेजेंट करते हैं कोर्ट में, आप उसकी डेली अपडेशन करेंगे तो आपको डेली कॉलबेस अपने पास ही बन जाएगी. और इसकी आपको फ्यूचर में डेली एक मेल आपके एसोसिएट्स को आपको जाएगी ऑटोमेटिकली, जिसका कि आप टाइम सेट कर सकते हैं दिन में कभी भी आप उसको कब मेल भेजनी है, कैसे भेजनी है. क्लाइंट को भी जाएगी ना? हाँ, क्लाइंट को भी जाएगी, आपके एसोसिएट्स को और क्लाइंट. इस स्क्रीन पे आप अपने क्लाइंट्स के केस के रिगार्डिंग जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं आप अपलोड कर लीजिए. आपको कहीं भी कुछ नहीं चाहिए, फाइल लेके जाने की जरूरत नहीं है. अपना क्लाइंट और उसका केस सेलेक्ट कीजिए, जितने भी उसके डॉक्यूमेंट हैं सारे आपके सॉफ्टवेयर में अपलोड होंगे और कहीं भी आप उसको खोल के यूज कर सकते हैं. पूरे केस के लिए आपके इसमें आ जाएगा कभी भी और कहीं भी. आपको कोई पेपर उठाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको डबल क्लिक करना है और आपका डॉक्यूमेंट खुल जाएगा, पूरे केस का, पूरी हिस्ट्री. इसी के बेस पे आपकी रिपोर्ट्स हैं, डेली कॉज बेस, एसोसिएट्स वाइज केस लेस, केस वाइज डॉक्यूमेंट्स, आपको सारा कुछ इजीली अवेलेबल रहेगा. मैनुअल और एसोसिएट का बताऊं, एसोसिएट को जो फाइल देनी है, आप इसमें जो फाइल देंगे एसोसिएट्स की वो ही उसको जाएगी. और एसोसिएट्स के लिए थोड़ा सा इसमें डिफरेंट है, वो अपने कंप्यूटर पे सॉफ्टवेयर डालेगा, मेन सर्वर से उसको लिंक करेगा, जो कि